हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? राधे राधे, जय श्री कृष्णा। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, अगर आपका किसी भी कंपनी का मोबाइल है एंड दोस्तों उसका स्पीकर डाउन हो चुका है एंड दोस्तों उसकी आवाज़ बिल्कुल डाउन हो चुकी है, तो दोस्तों आप उसे कैसे ठीक कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में फुल डिटेल्स में जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों अगर इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपकी एक एक लाइक सब्सक्राइब हमारे चैनल पर वीडियो बनाने के लिए बहुत मोटिवेट करता है हमें। तो दोस्तों सबसे पहले आपको सिंपली करना क्या होगा, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग में आ जाना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर जैसे ही आप यहाँ पर देख सकते हैं सेटिंग वाले ऑप्शन में आऊंगा तो दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से जैसे ही मैंने इसको ओपन किया तो आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ से आपको अपने मोबाइल फोन में एसेसिबिलिटी वाला ऑप्शन यहाँ पर सर्च करना है। ठीक है दोस्तों, जैसे ही मैं एसेसिबिलिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूं तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों करना क्या होगा, यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ से दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा, देख सकते हैं यहाँ पर ऑडियो एडजस्टमेंट, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर नीचे की तरफ इसी पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों करना क्या होगा, यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा मोनो ऑडियो। तो दोस्तों ये आपके मोबाइल में बंद पड़ा है, जिससे आपके मोबाइल की मतलब आपके मोबाइल की आवाज़ बिल्कुल डाउन हो चुकी है। तो दोस्तों आप जैसे ही इसको ऑन कर देंगे तो आपके मोबाइल की 100% आपके मोबाइल की आवाज़ बहुत तेज हो जाएगी। अब दोस्तों यहाँ से आपको इसे लेफ्ट राइट भी कर सकते हैं, क्योंकि इसे अपडेट करना बहुत ज़रूरी होता है, जिससे आपके मोबाइल अपडेट हो जाएंगे तो आपके मोबाइल की अच्छी डाउन आवाज़ हो जाए, मतलब तेज आवाज़ हो जाएगी। तो दोस्तों जैसे आप इसे कर देते हैं तो आपके मोबाइल की 100% आपके मोबाइल की स्पीकर तेज हो जाएगा। अब दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ, अगर आपके मोबाइल में पानी वगैरह कचरा वगैरह भर गया है तो उससे कैसे ठीक कर सकते हैं। सिंपली से आपको कुछ नहीं करना होगा, सबसे पहले गूगल में चले आना है। ठीक है, यहाँ से यहाँ पर आपको लिखना है क्लियर स्पीकर। ठीक है दोस्तों, जैसे मैं यहाँ पर लिखता हूँ एंड दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे मैंने यहाँ पर लिख लिया तो दोस्तों कुछ पहले नंबर के आपके सामने कुछ जो वेबसाइट आ जाएगी। ठीक है, यहाँ से देख सकते हैं ये बिल्कुल फ्री वेबसाइट है एंड इसी पर आपको क्लिक करना होगा। तो दोस्तों जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे ही यहाँ पर मैंने इसको ओपन किया तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक बटन शो हो रहा होगा। ठीक है, यहाँ से आपको इसी पर टच करना होगा, जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों आप जैसे इसे मतलब इस पर टच करते हैं तो यहाँ पर आपके स्पीकर की आवाज़ को डाउन करेगा। तो दोस्तों आप इसी पर मतलब डबल टच करके इसको बंद कर सकते हैं। एंड दोस्तों अगर आपके मोबाइल में कचरा वगैरह हो तो ये बिल्कुल क्लीन कर देगा। तो दोस्तों इस प्रकार आपके मोबाइल 100% आपके मोबाइल का स्पीकर तेज हो गया होगा। तो दोस्तों हमारी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट करके बताइए कि आपके मोबाइल का स्पीकर तेज हो गया है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।